हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। सो फ्रेंड, एमएस सद्दाम रिव्यू चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं बढ़िया सा सुंदर सा प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। इस प्रोडक्ट कोई मामूली सा प्रोडक्ट नहीं है, ये एंटी सोनोरिंग मशीन है जिसकी रात में सोने टाइम बहुत खराटे आता है, बहुत नॉइज साउंड होता है। उसके लिए एक मैं जबरदस्त प्रोडक्ट लाया हूँ। सो लेट्स गो वीडियो टू स्टार्ट और आरंभ किया जाए। मशीन है। सो इसके बारे में हम पूरा डिटेल्स से बात करता है और खुल के देखता है इसमें क्या निकल। ये है 2-in-1 एंटी सोनोरिंग एंड एयर प्यूरिफायर। इधर लिखा है प्यूरिफायर एयर एंड मैक ब्रीथिंग इशर कंटेंट पॉजिटिव एयर अवे प्रेशर्स PM 2.5 फिल्टरिंग। तो इसे ये काम करता है या नहीं हम ट्राई करेंगे। इसके साथ दिया है कुछ यूज़र गाइड, इसके हमें कोई ज़रूरत नहीं है। मेन प्रोडक्ट पर चलते हैं। ये तो बहुत सॉफ्ट लग रहा है। ये आपको रात में सोने वक्त ये जो पाइप है इसको नाक में घुसाना है और सो जाना है। रियली इसमें काम करेगा या नहीं मुझे पता नहीं, फिर भी मैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोगों को पूरा डिटेल्स दे दूंगा। लेकिन ये मुझे बेकार का चीज़ लग रहा है क्योंकि इसमें ऐसा कुछ खास नहीं है। फिर भी हम इसके ऊपर दूसरा वीडियो बनाऊंगा और एक मशीन जो मेरा फ्रेंड मेरा वीडियो शेयर कमेंट लाइक करेगा मैं उसको दे दूंगा। मैं एक मशीन मेरा व्यूअर्स को दे दूंगा। एकदम 1 महीने के बाद मैं मेरा जो व्यूअर विनर होगा मैं उसको एक मशीन गिफ्ट दे दूंगा। सो थैंक यू मेरा इस छोटा सा वीडियो देखने के लिए। You got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you, bro.